ये देखिए, जयदेव विहार चौक से बीजू पटनायक कॉलेज की तरफ जाते हुए अपोलो फार्मेसी और होटल पिया के जस्ट सामने ये दुकान आपको दिखेगी। यहाँ पर हर एक चीज़ 1 रुपए में मिलता है। वड़ा, चॉप, पियाजी बहुत ही टेस्टी है। एक बार तो ज़िंदगी में खाना चाहिए आपको। ये लोग सलाद भी देते हैं साथ में। अब आगे वीडियो शूट नहीं किया था मैंने, तो आगे बता देता हूँ आपको कि लाइक 20 रुपए का प्लेट है, बहुत ही टेस्टी बनाते हैं लोग। सो इट इज़ ए मस्ट ट्राई, आप एक बार खाइए और उसके बाद आप खुद जान जाएंगे। सो डू विजिट दिस प्लेस इन जयदेव विहार। थैंक यू।